गणेश जी को प्रिय है दूर्वा। इसका भारत में औषधि के रूप में भी काफ़ी उपयोग होता है। विटामिन ए का सोर्स है दूर्वा। कई तरह की शारीरिक और मानसिक बीमारियों में कारगर है इसका इस्तेमाल। दूर्वा घास को दूब भी कहा जाता है क्योंकि दूर्वा घास के साथ ही भगवान गणेश की पूजा की जाती है। एक बार भगवान गणेश ने अनलासुर को निगल लिया था। उनके पेट में गर्मी भरने से उन्हें दूर्वा खिलाई गई, इसलिए गणेश जी को दूर्वा चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है। दूर्वा का उपयोग पूजा पाठ के अलावा आयुर्वेद में भी खास तौर से किया जाता है। कुछ वैज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च भी की है। इनके अनुसार सिनोडोन डेक्टाइलिन नाम की इस घास में एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीसेप्टिक और एंटीवायरल प्रॉपर्टी है जो कई तरह की बीमारियों में कारगर सिद्ध हुई है। इसका औषधीय महत्व भी काफ़ी रहा है। आयुर्वेद में दूर्वा को त्रिदोष हटने वाली औषधि माना गया है। हालांकि इसकी तासीर ठंडी है, लेकिन फिर भी इसका उपयोग वात, पित्त और कफ रोगों में किया जाता है। दूर्वा का उपयोग स्त्री रोगों में खासकर किया जाता है, इसलिए ग्रंथों में इसे अनंता, गौरी, मौषधि, शतपर्वा और भार्गवी भी कहा जाता है। दूर्वा विटामिन ए का बहुत अच्छा सोर्स है। इस घास में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो कई तरह की बीमारियों में कारगर होती हैं। पेट की बीमारियों में भी इसके उपयोग से राहत मिलती है। दूर्वा के बिना अधूरे हैं कर्मकांड और मांगलिक कार्य। हिंदू संस्कारों और कर्मकांड में इसका उपयोग खासतौर से किया जाता है। हिंदू मान्यताओं में दूर्वा घास प्रथम पूजनीय है, इसलिए किसी भी तरह की पूजा और हर तरह के मांगलिक कामों में दूर्वा का सबसे पहले उपयोग किया जाता है। इस पवित्र घास के बिना गृह प्रवेश, मुंडन और विवाह सहित अनेक मांगलिक काम अधूरे माने जाते हैं। भगवान गणेश की पूजा में 2, 3 या 5 दूर्वा अर्पण करने का विधान तंत्र शास्त्र में मिलता है। दूर्वा घास जमीन से ऊंची नहीं उठती, बल्कि जमीन पर ही फैली रहती है, इसलिए इसकी नम्रता को देखकर गुरु नानक साहब जी ने कहा है कि किस तरह रहें, यह बात दूब से सीखनी चाहिए। उन्होंने कहा, दूब की तरह जमीन से ही जुड़े रहना चाहिए, ज़्यादा ऊंचा नहीं उठना चाहिए, क्योंकि दूसरी घास बड़ी होने के कारण या तो कट जाती है या सूख जाती है, लेकिन दूर्वा हमेशा एक जैसी ही रहती है। नानक साहब का वचन है, नानकनी चाहो चले जैसे नीची दूब, और घास सूख जाएगा दूब खूब की खूब।